कई बार छींक की वजह से रीढ़ की हड्डी भी टूट जाती है। इस हड्डी को कैसे ठीक किया जाता है, आइए इस वीडियो की 3D एनिमेशन की वजह से देखते हैं। इंसान को पहले एनेस्थेसिया देके उसे बेहोश कर दिया जाता है। फिर इंसान की पीठ पे कटर से कट लगाया जाता है। फिर इस कट को वाइडनर की सहायता से बड़ा कर लिया जाता है। फिर वो हड्डी टूटने की वजह से इधर उधर हो गई थी, उसे पिकर की मदद से सीधा कर लिया जाता है। फिर इस हड्डी के ऊपर मैनुअली डॉक्टर के हाथों के द्वारा बहुत मुश्किल से लगा लिया जाता है। बोन स्टिक मेटल की प्लेट लगा दी जाती है, इसमें 25 से ज्यादा छेद होते हैं। फिर इस हड्डी के ऊपर दोनों तरफ पिकर रख के इसे बंद कर दिया जाता है। आपको भी मेरी तरह 3D एनिमेशन की तरह वीडियो बनानी है तो आप मुझे DM करें, मेरे इंस्टाग्राम पर लिंक है कमेंट में।